हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लक्की जंगेड़ और मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जीके विद लक्की के अंदर। जे वालों की अंतिम जो प्रहार है उसी के साथ में हम चल रहे हैं। उनके डेट है वो पास में आती जा रही है, आधू की हो गई है। जो भी स्टूडेंट बच्चे उनका जो टेस्ट है वो हम कंडक्ट करवा रहे हैं। अंदर चलते हैं, सभी वेट कर रहे हैं। रेडी सभी, स्टार्ट। अंतिम प्रहार है ये। चलने दीजिए। हर वर्ड ऊपर देखने का नहीं होता है। पाँच मिनट और है। तीन मिनट और है। तीस सेकेंड और है मात्र।
स्टॉप स्टॉप स्टॉप। जो भी गलत हो गए उन वर्डों को हटा लेना। एग्ज़ाम में भी ऐसा ही है आप लोगों के पैटर्न जो हम यहाँ पर ले रहे हैं। शायद हमें 2000 नेट की स्टॉक्स चाहिए 10 मिनट के अंदर। कितने की स्टॉक्स है? 2197। शाबाश। 2173, बहुत बढ़िया। हाँ जी 1883, कम से कम 2000, हिम्मत नहीं हारनी है हमारे। 2099, बहुत बढ़िया। कितने आए? 1818, शाबाश। ऐसा है तब ठीक है। जो जिसमें जो पेज में लिखा हुआ है फिर भी वहाँ रेड लाइन आ रही है तो मत हटाना। अगर पेज में लिखा हुआ है और फिर आपने गलत लिखा है, रेड लाइन आ रही है, तो उस वर्ड को हटाना आप लोगों को। 1746।